ਉਹ ਬੁਲਟਾ ਪਿਆ ਰਿਹਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਸਾ ਰਿਹਾ। ਬੁਲਟ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੇੜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ। ਗੱਡੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਗੇੜਾ ਮਾਰਨਾ ਛੱਡਤਾ। तो भाई हमारे पास आ रखे हैं आज विकासपुरी से, राइट? सो विकासपुरी से भाई हमारे पास आ रखे हैं एंड इनकी रोज़ की गाज़ियाबाद अप डाउन है, देख ही सकते हैं। सो भाई ने मॉडिफाई करानी थी सलेंसर को छोड़ के, तो इसमें हम व्हील्स चेंज करने हैं हमने, यही चीज़ वहाँ भी लगानी है। और क्या क्या था हमारा, पिछला टायर था, ठीक है। हाँ, हेडलाइट का कवर लगना है हमने, टायर पे लाइट आएगी, रिंग लाइट्स आ जाएंगी, उसकी ये हट के रॉड आएगी, यहाँ सिंगल रॉड लगेगी, ठीक है। चलिए, लैमिनेशन भी है। सो ये स्टॉक साइलेंसर और ये स्टॉक रेप्लिका है। इसमें कम जाली होती है, सिर्फ इधर तक जाली होती है, ठीक है। ये जो नट पॉइंट है, इसके बाद ये खाली है। इसका भी अभी तक चला इनको कोई सीन नहीं है। करना स्टार्ट करना। रेस दो, रेस दो। अब इसको उतार दे। Yoxi. Two hours later. सो गाइज आज हमने ये गाड़ी मॉडिफाई करी थी और ये इसकी फाइनल लुक है। सो लेट मी टेल यू, दिस इज़ अ BS6 मॉडल। इसमें हमने इंस्टॉल किए अलॉय रिंग लाइट्स, अलॉयज। सो आप देख सकते हैं इसमें प्लास्टिक रिंग के साथ लगाए गए हैं। एंड अदर देन दैट ये हमने एक लेग गार्ड इंस्टॉल किया है। फटाफट से आपको दिखाता हूँ। लॉक करा है, खोलना, खुलता इधर से ही था ना। ये इमरजेंसी पर्पस के लिए यूज हो सकता है। हाँ, सो ये स्लैगर का काम करता है, ये इमरजेंसी पर्पस पे यूज हो सकता है। काफ़ी काम की चीज़ लगी मुझे तो। एक तरफ से ये लेग गार्ड है और दूसरी तरफ से ये भी है। हाँ, पर्सनल गार्ड है, सेफ्टी गार्ड कह लो। सो ये बिल्कुल यहीं पे चला जाता है। और अच्छी है, खासी हैवी क्वालिटी का है। हॉर्न्स वही हैं, स्टॉक ही हैं। साथ में यहाँ पे हमने यहाँ का एम्प्टी वाला गार्ड लगाया और वहीं दूसरी तरफ आप देखेंगे तो पीछे भी लगी हुई है रिंग। सो रिंग आप देखें काफ़ी प्यारी लग रही है। और इस टाइम मेरा रात को शूट करने का रीज़न यही था, पर्पस यही था कि लाइटिंग अच्छी आए। तो आप देख सकते हैं गाड़ी की लुक कितनी प्यारी आ रही है। अच्छा, एक सरप्राइज। यस यस यस। सो गाइज, हियर इज़ माई बुलेट। तो आपको फटाफट से एक बारी आवाज़ सुनाते हैं कैसी लग रही है। ऑन ही है ना? सो भाई की चलनी होती है गाज़ियाबाद रोज़, मतलब जॉब वगैरह अप डाउन है। सो इसी चक्कर में हमने इसका सिलेंसर नहीं लगाया, ना ही बैंड चेंज किया है। और ये तो अपना पता ही है, ये आज निकला और इस पर मिट्टी चढ़ी हुई थी। मैं दिखा देता हूँ, आज निकला है। सो मुझे जज मत करना सिलेंसर के लिए, क्योंकि ये चलता नहीं है। अब इस पर भी थोड़ा काम कराने वाला पड़ा हुआ है,
आई शो यू नेक्स्ट टाइम जब वीडियो बनाऊंगा इसकी तो वो भी दिखाऊंगा आपको। स्टार्ट हो। ये आज भी वही है, ये आज भी वही है। हाँ बातचीत कह रहे पसंद बड़ा है। हाँ जी। सो भाई के जो फादर हैं वो अलाउ नहीं करते अभी, वो कहते हैं कि तू सिलेंसर नहीं बदलेगा। ये शीशे भी हमने कैसे उतरवाए हमें पता है, बट शीशे भी आफ्टर ऑल लगाने ही पड़ेंगे। सो जान लेते हैं भाई का रिस्पॉन्स। भाई काम कैसा रहा और कितनी देर लग गई हमें? मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ काम से, सेटिस्फेक्शन से बहुत ही है। और मुश्किल से हमें लगता है 2 घंटे में हमारा सारा काम हो गया है ना। 2 से 2.5 मेरे ख्याल लग गए, 2.5 लग गए। एंड काम काफ़ी मतलब अच्छा हुआ, मुझे खुद पर्सनली अच्छा लगा क्योंकि मैं वहीं अच्छी तरह खड़ा होकर ही काम करवा के आया आज भी। और मुझे पर्सनली इस टाइम ना लाइट्स सबसे ज़्यादा अपीलिंग लग रही है इसमें। ये डर लग रहा है मुझे बिकॉज इसमें लाइट्स चल रही हैं, मुझे बहुत प्यारा लग रहा है इस टाइम। आई मस्ट से दैट। ये तो थंब के लिए चाहिए ही होता है यार। इसमें चला कर देखो, आ जाओ। माई प्लेजर, मोस्ट वेलकम। देखो एक बार देखो, मुझे पता उसके बाद। देखो तो सही। मैं भी सुनना यार, खुद चलाने में और देखने में बहुत फर्क लगता है। बुलटा पे आ रहा तेरे ना किन्ना टाइम सा आ रहा। बुलेट भी कहना मेरे ना गेड़ा ही नहीं मारा। गड्डियां कारां वाले हो गए, तुसी गेड़ा मारना छड्डता। बहुत प्यारी है। ओके, मुझे चेंज करनी है लिटरली है। अच्छी है, बिल्कुल बहुत अच्छी। कोई नहीं, आप सबका ही है यार, आप सबका ही है। हॉर्न नहीं पसंद मुझे, ये थी क्लिप जो आप मांग रहे थे। हॉर्न नहीं पसंद मुझे, ये तो मुझे और रद्दी लगते हैं। ये मेरे फ्रेंड ने अलाउ नहीं किया, बस ये तो लग जाती है भी। हाँ तो ये मैं उतार रहा हूँ, ले लेना कोई नहीं। वो कवर लगाना ना, मैं उतार रहा हूँ ये। कोई दिक्कत नहीं। ठीक है। सो ये है BS3, ये है BS6। आई होप आपको ये मॉडिफिकेशन अच्छी लगी होंगी, और अगर अच्छी लगी तो डोंट फॉरगेट टू लाइक द वीडियो and comment down your suggestions below. I'll see you in the next one, and don't forget to subscribe to the channel. I'll see you.